अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको जूस ग्राइंडर के बारे में बताएंगे कि ये हमारे पास आया है। ये कह रहे हैं कि ये जब हम चलाते हैं ये जाम हो जाता है, गूं गूं की आवाज़ आती है, थोड़ा सा चलता है और जाम हो जाता है। इसमें क्या वजह है, ये मैंने पीछे वाला कवर खोला है और आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या वजह है, ये क्यों जाम हो जाता है और क्यों इस तरह, क्या वजह बनती है। ये हम आपको अब दिखा रहे हैं को जो आपको दिखाना चाहते हैं कि ये अब हम इसको को चला के दिखाएंगे और इसे दिखाएंगे कि इसमें क्या वजह है। मैं वीडियो भी बना रहा हूँ और अकेला होने की वजह से, क्योंकि लड़के काम करने गए हुए हैं और मैं इसलिए आपको ये देखें, ये इसमें जो कवर में जो बुश है इसमें, और ये ढीला हुआ है। ये देखें, ये बुश इसमें जो है ना बिल्कुल ढीला होने की वजह से ये जो बैलेंस बरकरार नहीं रहता और जब करंट इसमें आता है तो ये एक तरफ जाके टच हो जाता है स्टेटर के साथ, ये आर्मेचर, और ये जाम हो जाता है। हम इसको पंजाबी में चक भी कहते हैं। ये हम इस मोटर ने चक मार लिया है, इसलिए ये आपको हम बता रहे हैं। ये जूसर है, इस डिज़ाइन की जूसर है जो हमारे पास आई है। ये इसका जो फॉल्ट है, ये फॉल्ट ये है कि ये जो इसका बुश खराब हो गया है और इसका बुश आप नया डालेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि ये किस तरह आप इसको फॉल्ट सकते हो और ये इसको किस तरह सही कर सकते हो। ये अब हम आपको इसको चला के बताएंगे और दिखाएंगे कि ये किस तरह इसको चेक किया जाता है और किस तरह इसका पार्ट निकाला जाता है। हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को देखते रहें। ये मैंने अभी ये चलाया है, ये देखें, ये बुश भी घूमने साथ लग गया है। बुश को घूमना नहीं चाहिए, ये भी आर्मेचर के साथ ही घूम रहा है और ये देखें हमारा आर्मेचर घूम रहा है। थोड़ा सा घूमने के बाद ये मोटर बंद हो जाती है। ये देखें, ये इसने अब चक लगा लिया है, इस जाम हो गई है। जाम होने की वजह ये बनी है कि जो ये बुश है घूम रहा था साथ ही और ये कवर में ढीला हो गया था और अब ये स्टेटर के साथ आर्मेचर लग गया है और ये मोटर हमारी बंद हो गई है। इसे ज़्यादा चलाएंगे तो ये हमारा आर्मेचर जल जाएगा और इस मोटर भी जल जाएगी और ये मोटर नहीं लगानी पड़ेगी, जैसे रिवाइंड करना पड़ेगा। हमारी वीडियो को देखते रहें और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो एक दफ़ा सब्सक्राइब करें और हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।